अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, वेलकम आपका काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग में। आज एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं और वो है नाज़रीन चाइना सीआरटी टीवी के बारे में कि अमूमन जो है उनके होटल वॉल्यूम जो है वो ऑन हो जाते हैं। होटल वॉल्यूम का मकसद है कि आप अगर अपने वॉल्यूम को ज़ीरो पे भी कर दें तो आवाज़ जो है अगर एक पे करेंगे एक नंबर पे तो आवाज़ जो है उसकी फुल हो जाएगी और वो कंट्रोल नहीं होगी। तो इसके बारे में है नाज़रीन नहायत ही सिंपल सॉल्यूशन है। आप अपने मेन्यू से अपनी फैक्ट्री से इसको सेट कर सकते हैं। तो वो आपने किस तरह सेट करना है, ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे नाज़रीन आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक मॉडल है टीवी का। तो इसमें अभी जो प्रॉब्लम आ रही है वो आपकी नज़रों के सामने आप क्या जो क्या है आपको लगता है कि रेंजर बाकी जो स्क्रीन जो है आप देख जीने का सकते हैं बना सिस्टम कि बना, आपको इसमें लगता है ये सब कुछ आवाज़ का बड़ी खुशी से प्रॉब्लम हो है गया था और कि इसको जो बड़ी आपने खुशी से किस तरह बैठे ठीक थे, करना है। पहले दिन से मैं इतराज़ात कर रही अपनी ये एक ताक़ीदात नहायत ही बयान कर रहे हैं, सिंपल सॉल्यूशन है तब अकेले और में आप बातें करते तो न बहुत ही जाने क्या-क्या एहतियात के बातें साथ करते, जो है आप तो इसको वो तो ठीक कर अभी सकते तक हैं नहीं वो बैठे हुए, बगैर किसी नहीं मिले। परेशानी के। राजा बशारा तो साहब का आपने बयान कर करना दूँगी, क्या जहाँ है रियासत खड़ी है वहाँ कि हम खड़े, अगर वो आपका नहीं मिल इस रहा है। तरह का कोई तो प्रॉब्लम आपके हो, कहने के लिए अगर बयान आप पर अपने आपका वॉल्यूम को फुल कर लें और उसके बाद जो है डाउन कर लें, लेकिन आपका वॉल्यूम काम करना छोड़ जाए, आपकी नहीं, आवाज़ कम ना हो नहीं, रही नहीं, हो, 2 तो चीज़ें हैं। आवाज़ के बारे में नहीं तो सिंपल जो सॉल्यूशन है आपने नाज़रीन, बातें की फैक्ट्री का मसूद मसला है। रज़ा, आप वो सारे अपनी दुरुस्त फैक्ट्री हैं। को जो है रीसेट कि कर सकते हैं कौन खुशी और से उससे जो है कुछ ऑप्शन जो है आगे बढ़ा आप बंद कर और सकते हैं। कौन हो सकता है कुछ ऑप्शन जो है उसके ओपन हुए हुए हों, तो एक ये हकीकत प्रॉब्लम है तब आता है। कि हम के तो लाया गया इसको किस तरह आपने और क्लियर करना है, इसके लिए क्यों नाज़रीन आपके पास एक रिमोट कंट्रोल मुझे 5 पुलिस यूनिट जो है, तक जो कि पहुंचा चाइना उसके मॉडल पे बाद अमूमन चलता है, तो ये उसका आपके पास होना सरबराह या लाज़मी है। हुकूमत चाहता है कि और ज्यादा से उसके ज्यादा बाद एदादी आपने स्टेट इसको उसको किस तरह ओपन करे करना है उस फैक्ट्री ताकि को, ये भी मैं आपको तरीका बताऊँगा इसमें। सॉलिडरिटी तो का हमारी पैगाम वीडियो है को नहीं। लाइक, ये सब्सक्राइब और इमरान शेयर खान ज़रूर के वजह के कीजिएगा हवाले और से मैं हमारी बात कर रिक्वेस्ट रहा है हूँ कि और जिन लोगों ने ये अभी तक बात हमारे नहीं चैनल को तो सब्सक्राइब अगर नहीं हम किया, इसका वो हमारे चैनल को जायजा लें सब्सक्राइब करें तो ताकि हमारी जितनी भी वीडियो है ये पॉलिसी आप तक का बर एक वक़्त सबसे पहुँचे। अहम तो हिस्सा ये है नाज़रीन आप देख लें यहाँ पे वॉल्यूम जो है चाइना और 0 है, 7, कंटेनमेंट 8 में अप एंड डाउन कर रहा हूँ उसको, लेकिन इस साउंड पे जो है कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो आपने करना क्या है इसमें, आपने इसको फैक्ट्री मोड पे लेके आना है। ये आप देख लें, ये हमारे पास एक रिमोट है। आपने ये नीचे वाला बटन जो है, ये आपने प्रेस करना है एक दफ़ा। ये ये फैक्ट्री मोड का बटन है नाज़रीन, आपने इसको प्रेस करना है और उसके बाद ये देख लें, ये उसके बाद दोबारा आपने इसको प्रेस करना है। तो ये मुख्तलिफ़ ऑप्शन जो है आपकी नज़रों के सामने खुलेंगे, ये आप देख लें। ये एक ऑप्शन जो है यहाँ पे खुल चुका है और उसके बाद नाज़रीन आप फिर इसको करेंगे, ये आप देख लें, ये आपका जब आ जाएगा सिंबल ब्राइटनेस वगैरह का, उसके बाद आपने एक दफ़ा फिर इसको दबाना है और फिर ये जो है मेन्यू हमारा वी साइज़ वगैरह का आ जाएगा। उसके बाद अपने रिमोट से आपने म्यूट के बटन को प्रेस करना है और कोई बटन आपने नहीं छेड़ना। म्यूट के बटन को प्रेस करना है तो हमारे ये जो मेन्यू है ये हमारा चेंज होता रहेगा। 1, 2 आपने दोबारा चेंज करना है, फिर RY एंगल आ गया ये सेटअप सेलेक्ट है। तो ये नाज़रीन आपने वॉल्यूम प्लस से इसको ऑन कर लेना है। सेटअप सेलेक्ट ऑन करेंगे तो ये आगे हमारा मेन्यू जो है वो चलेगा। उसके बाद नाज़रीन ये देख लें, यहाँ पे स्टीरियो ऑप्शन हमारा आ चुका है। ये स्टीरियो ऑप्शन जो है ये ऑन हो अगर, तो हमारा वॉल्यूम जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। तो इसको आपने ऑफ़ करना है। अगर 3 पे है तो आपने 0 पे करना है, 2 पे है, 1 पे है तो आपने इसको 0 पे कर देना है। और उसके बाद नाज़रीन आपने दोबारा इस फैक्ट्री को जो है अपने उसी बटन से, जो हमारा फैक्ट्री मोड को ऑन करने वाला बटन है, आपने उसको दोबारा प्रेस करना है, तो ये दोबारा जो है ये रिस्टोर हो जाएगा। तो ये तरीक़ाकार है नाज़रीन, आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर इस किस्म का कोई भी मसला आपको लेकिन दरपेश जब है तो कार्यक्रम आप आ सिंपल जाएंगे तरीके से जो है आप इसको ठीक कर मीठे सकते हैं। में कुछ तो दो और कुछ मैं दो उम्मीद के करता हिसाब हूँ कि से आपको ड्राफ्ट हमारी आज होता की है। जो वीडियो, दोनों साइड आज से की जो बैठेंगे कावज़ तो दो पसंद मैच आएगी। और और दो आपको ड्राफ्ट फ़र्दर करेंगे डिटेल और के लिए करेंगे। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0345395808। अगर आपको किसी किस्म का भी कोई मसला दरपेश हो तो काशी इलेक्ट्रॉनिक्स से आप मशवरा ले सकते हैं, या अगर आपको कोई मशवरा देना हो तो आप हमसे तो रब्ता कर लाइसेंस नहीं सकते था, हैं। तो तो मैंने मिलते हैं उन्होंने नाज़रीन मुझ पर हमला किया, नेक्स्ट मैंने वीडियो भी में, हमला किया। तब इस तक के लिए दौरान जो है वो अल्लाह बंदा हाफ़िज़। मर गया उनका ही और एक इलाके के लड़के का, तो वो दोनों कत्ल जो है मेरे ऊपर